दोस्तों ये मछुआरे झील में मछलियां पकड़ रहे होते हैं, तभी इस मछुआरे के औजार में कुछ भारी चीज फंस जाता है। तब ये आदमी इस लड़के से कहता है, भाई मेरी इसे खींचने में मदद करो। फिर ये लड़का और आदमी इसे खींचते हैं तो झील से तो एक बहुत पुराने जमाने का बॉक्स निकलता है। तब ये आदमी कहता है, ये तो अंग्रेजों का छुपाया हुआ खजाना लग रहा है। फिर ये दोनों बॉक्स को झील से बाहर निकालकर यहाँ ले आते हैं और खोलने लगते हैं। तभी इनका मालिक आकर कहता है, अरे भाई कहाँ गए, सब काम कैसे बंद कर दिया। तब ये आदमी लड़के से कहता है, तू बॉक्स को ठिकाने लगा, मैं मालिक को संभालता हूँ। फिर ये मालिक के पास आकर कहता है, जी मालिक। अब मालिक कहता है, तुम दोनों कहाँ गए थे। तब ये आदमी कहता है, हम फ्रेश होने गए थे। तब मालिक कहता है, ठीक है चलो अब काम करो। फिर मालिक चला जाता है। उसके बाद ये आदमी इस लड़के के पास आ जाता है। तब ये लड़का कहता है, मालिक को पता तो नहीं चला कि हमें झील से ये खजाना मिला है। तभी वहाँ मालिक आ जाता है और इनसे इस बॉक्स को छीन कर कुछ पैसे दे देता है और बॉक्स को खोलने लगता है। अब इसता है तो उसमें कुछ नहीं निकलता।